हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग बढ़िया हैं। आई होप आप लोग का न्यू ईयर अच्छा गया होगा। बहुत समय से मैं एक वीडियो अपलोड करने की सोच रहा था, लेकिन मैंने किया नहीं। आप लोगों में से कई सारे लोगों ने कहा स्ट्रीम पे कि पीसी रिवील वीडियो डालो, सेटअप वीडियो डालो, जो नया पीसी बना है उसके बारे में डालो। तो मैंने सोचा कि ना, न्यू ईयर है, न्यू ईयर की शुरुआत इसी वीडियो से की जाए। तो अभी हम लोग पहले देखते हैं पीसी बिल्डअप वीडियो का, उसके बाद से फिर मैं अपने पूरे सेटअप को एक्सप्लेन करूंगा, पीसी के कंपोनेंट्स को भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। इनके साथ आप लोग को कोई डाउट होगा सेटअप से रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, पूछिएगा। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आएगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब वो सब तो आप लोगों को पता ही है। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए अभी हम लोग शुरू करते हैं पीसी के बिल्डअप के साथ। तो ये मेरा सेटअप है। यहाँ पे सारी चीज़ें रखी हुई हैं मेरे सेटअप से रिलेटेड, मेरे स्ट्रीम से रिलेटेड। पहले मैं पीसी से रिलेटेड बता दूं कि पीसी में मेरे क्या क्या कंपोनेंट्स लगे हुए हैं। मदरबोर्ड इसमें अगर आप लोगों को दिख रहा होगा पीछे में, एक सेकंड माइक हटा लूँ। हाँ, अगर पीछे में मदरबोर्ड दिख रहा है आप लोग को तो मदरबोर्ड है आसूस का ROG Strix F गेमिंग मदरबोर्ड। Z690 मदरबोर्ड है वो। तो सेकेंड लेटेस्ट वेरिएंट है वो मदरबोर्ड्स में का। रैम लगी हुई है किंगस्टन फ्यूरी की DDR5 32 GB, 16 GB के 2 स्टिक्स हैं। और इसमें प्रोसेसर लगा हुआ है i7 12th जनरेशन प्रोसेसर। इसमें कूलिंग सिस्टम के लिए लिक्विड कूलिंग यूज़ की है मैंने, जो कि कूलर मास्टर की है। और जो पीछे में फैंस लगे हैं, ऊपर में फैंस लगे हैं, वो भी कूलिंग सिस्टम के साथ ही आए थे। सामने में ये वाले फैंस ज़्यादा पसंद आ रहे थे, जो कि हैं रॉयल फ्लो, ANT स्पोर्ट्स के रॉयल फ्लो हैं ये वाले फैंस, जिसको मैंने सोचा कि सामने से ज़्यादा बेटर लगेगा ये वाला, तो मैंने इस वाले को ले लिया। अभी पीछे में ग्राफिक कार्ड है गीगाबाइट का
RTX 3060, जो गीगाबाइट मतलब ग्राफिक कार्ड के बगल में जो लगा हुआ है वो है ग्राफिक कार्ड का स्टैंड, उसको सपोर्ट करने के लिए। बाकी ये वाला मेरा पुराना माइक है जो कि पहले मैं यूज़ करता था रिकॉर्डिंग वगैरह करने के लिए, जो ख़राब हो गया, तो बाद में मैंने ये अभी लेटेस्ट में ये वाला माइक मंगाया है। ये माओनो का माइक है, एग्जैक्टली मॉडल नंबर तो नहीं याद है, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा कि मॉडल नंबर क्या है। इस माइक का सबसे खास बात ये है कि इसमें यहाँ पे टच में दिया हुआ है माइक को ऑफ करने का, मतलब म्यूट करने का और अनम्यूट करने का। ग्रीन मतलब अनम्यूट, रेड मतलब म्यूट। ओके। और मेरा स्क्रीन, मैं इसको बहुत समय से यूज़ कर रहा हूँ, ये है एसर का KG241Q। बहुत समय से मॉनिटर यूज़ कर रहा हूँ, बहुत अच्छा मॉनिटर है ये। वेबकैम है लिनोवो का, ये यूजुअल मैंने इसको लिया था उसके लिए कि एग्ज़ाम्स वगैरह थे, ऑनलाइन एग्ज़ाम, उन सब के पर्पज़ के लिए लिया था, तो मैंने सोचा क्यों ना यहीं से स्ट्रीम भी कर लूँ। कीबोर्ड है मेरा रेड ड्रैगन का वार्ता समथिंग करके, एग्जैक्टली में नाम मुझे याद नहीं है, तो मैं इसको भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ये भी लेटेस्ट में मैंने लिया था, ये रेड गियर वाला कंसोल, इसको मैंने लिया था जेंशिन इम्पैक्ट और स्पाइडरमैन वगैरह खेलने के लिए, जो कि मैं स्ट्रीम करता हूँ रोज़ मंडे टू सैटरडे 7 PM से। तो इनकेस अगर आप लोगों को स्ट्रीम देखनी तो आ सकते हैं। ये है ANT esports का माउस, ये मैंने लेटेस्ट में लिया था, इसके पहले मैं लॉगिटेक का यूज़ कर रहा था, हाइपीरियन फ्यूरी। और ये मेरा हेडफोन है, लॉगिटेक का ही ये भी है, इसका मॉडल का नाम है G733। और ये जो बॉक्स है ये मैं हेडफोन स्टैंड की तरह यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि हेडफोन स्टैंड कौन खरीदने जाएगा। ये मेरा ग्राफिक टैबलेट है, जिसको मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग वगैरह पर्पज़ के लिए यूज़ करता हूँ, फ़ोटो इलस्ट्रेशन वगैरह के लिए यूज़ करता हूँ। बाकी तो फिर यहाँ मेरा लैपटॉप है और उसके नीचे उसका कूलिंग पैड है, सॉरी। बाकी बस यही है स्ट्रीम सेटअप में। आई होप आप लोगों को स्ट्रीम सेटअप पसंद आया हो। बाकी कुछ पोस्टर्स वगैरह मैंने लगाए हुए हैं जो कि मुझे पसंद है, एनिमे वगैरह के, नारुतो, जुजुत्सु काइसेन, आयरन मैन के। बाकी सब फिगरीन्स हैं। पीछे में ज़ोरो है वन पीस का, यहाँ पे गोकू है, यहाँ पे कैप्टन अमेरिका और स्पाइडरमैन, और यहाँ पे फायर फिस्ट एस वन पीस से। बाकी यही सब है मेरे सेटअप में, ज़्यादा कुछ है नहीं मेरे सेटअप में, बहुत कोई लैविश टाइप का सेटअप नहीं है मेरा। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। रोज़ मैं लाइव स्ट्रीम करता हूँ मंडे टू सैटरडे 7 PM से, तो आप लोग ज्वाइन ज़रूर करिएगा, गिव अवे भी चालू है। बाय।